पूरा इंजन बनवाना हो तो कितना लगेगा? पूरा इंजन बनवाना हो तो कितना लगेगा? कम से कम लाख रुपया। 1 लाख। उसके ऊपर फिर सामान बुमान का 1.5 लाख समझ लो। हाँ, कम से कम 1.5 से 2 लाख में पूरा ये तैयार हो जाएगा। कमानी से उठाने जाओ, कबाड़ी से उठाने जाओ तो, बाकी पेटी पैक उठाने जाओ तो 5-10 लाख का, 5-10 लाख का बैठेगा। ये तो पुराना मॉडल है, 2007-6-7 का मॉडल है ये, इसलिए कम में पड़ेगा। नया मॉडल का उठाने जाओगे तो पूरा महंगा पड़ेगा, क्योंकि अभी उसका कोई मिलता नहीं है नया सामान जल्दी में।